الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقيه الله في الاراضين المهدي المنتظر ارواحنا وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنه الله على اعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم الى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين صدقا اللهم صل على محمد وآل محمد تمام سورۃ فاتحہ کے تمام مومن مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے اور ہم سب کے آبا اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رسول الله صلى الله عليه وسلم نے اپنے بعد کے لیے جو عالم اسلام کو ہدایت کے منبع اور مصدر کی جانب توجہ دلائی تو ارشاد فرمایا انی تارکم فیکم ثقلین کہ میں تمہارے درمیان دو اہم چیزیں بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک کتاب خدا اور دوسرے میرے اہل بیت کیا ہوا کتاب خدا کے ساتھ اور کیا ہوا اہل بیت صرف اتنا کہا جا سکتا ہے کہ بعد رسول اللہ آل رسول اللہ کو قتل کر دیا گیا اور ذبح کر دیا گیا رسول کے نواسیوں کو اسیر کیا گیا بازاروں اور درباروں میں پھرایا گیا آل رسول کو جلا وطن ہونا پڑا در بدر ہونا پڑا چھپنا پڑا اور پھر ایک جلوہ نظر آتا ہے جو آل رسول کا نام لیتے تھے ان کو رافضی کہا جاتا تھا اور اس نام لینے کے جرم میں قتل کیا اور اگر خود علماء اہل سنت میں سے کوئی زیادہ فضائل بیان کرنے لگے جیسے کہ نسائی ان جیسوں کو بھی قتل کر دیا یا مثال کے طور پہ حاکم نیشاپوری کو کہا کہ ان میں بھی شیعہ تھے اور وجہ کیا ہے کہ اہل بیت کے فضائل اس کے اہل بیت رسول کے اہل بیت کل بھی توجہ دلائی کہ اگر کوئی سوال کرے کہ آپ عزاداری کیوں کرتے ہیں تو ہمیں ان سے سوال کرنا چاہیے کہ آپ عزاداری کیوں نہیں کرتے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مانتے ہیں اور یہی مصائب اہل بیت کو پھیلانا اور فضائل اہل بیت کو اور مصائب اہل بیت کو زندہ رکھنا اسلام کی بقا کا سبب ہے وہ کیسے کہ جب فضائل اہل بیت کا علم ہوگا تو لوگ ان کو پہچانیں گے اور جب مصائب اہل بیت کا ذکر ہوگا تو ان کو بھی پہچانیں گے اور ساتھ میں جن لوگوں نے مصائب ڈھائے ہیں ان کو بھی پہچانیں گے اور جب مصائب ڈھانے والوں کو پہچان جائیں گے تو خود بخود وہ ان لوگوں سے نفرت کرنے لگے لہذا جو بھی مذہب حق اہل بیت میں داخل ہوا تو یاد رکھیں کہ جو اس کا فائنل مرحلہ ہوتا تھا وہ ہوتا تھا حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی مظلومیت کو جاننا
जिसने भी जान लिया जनाब सैयदा पे जुल्म हुआ, उनको झुटलाया गया, उनकी मुखालफत की गई, वो फिर अपने साबका मजहब पर बाकी नहीं रह पाता। इजहार करे या ना करे, अंदर से वो परेशान होने लगता था कि हम उन्हें मान रहे हैं जिन्होंने रसूल की बेटी को झुटलाया, जिन्होंने रसूल की बेटी को धमकाया, जिन्होंने रसूल की बेटी को डराया, जिन्होंने रसूल की आल को तड़पाया। और फिर जाने दोबारा तवज्जो दिलाऊं, इसी वजह से जिक्र अहले बैत की इतनी फजीलत। अगर सवाल किया जाए कि दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे थे जो अहले बैत को नहीं जानते थे, उनकी तवज्जो अगर अहले बैत की जानिब हो तो किस वजह से थी? इन्हीं फजाइल अहले बैत को बयान करने की वजह से और इन्हीं मसाइब अहले बैत को बयान करने की वजह से। अगर हम भी सब खामोश हो जाते तो फिर ये बेदारी ना होती कि जो हो रहा है, और ये बेदारी ग्रेजुअली बढ़ती चली जा रही है और बढ़ती चली जाएगी। लेकिन शर्त यह है कि हम सबका जो अहम तरीन काम होना चाहिए कि जो आइमा का भी रहा और अल्लाह सुभानहू व तआला ने तवज्जो दिलाई, वा इल्लम तफल फमा बल्लगत रिसालतहु। मौला अमीरुल मोमिनीन सिद्दीक अकबर फारूक हाज़र उम्मत बही युफर्रक बैन अल हक वल बातिल यासूबुद्दीन अली इब्न अबी तालिब की इमामत इतनी अहम है, वा इल्लम तफल फमा बल्लगत रिसालतहु। ऐ मेरे हबीब, अगर ये काम अंजाम नहीं दिया तो ऐसा है जैसे कि अपनी रिसालत का कोई काम अंजाम ही नहीं। वजह क्या है कि बाद में तौहीद, अदल, नबूवत, हर चीज खतरे में पड़ जाएगी। तमाम अदियान ने आलम का एहतराम करना चाहिए, डायलॉग की फिजा को बरकरार करना चाहिए। तमाम मुसलमान हमारे भाई हैं, हमारी जान है, उनके कदम हमारे सर आंखों पर। लेकिन ये याद रखें कि अहले बैत की तालीमात में और दुश्मनान अहले बैत की तालीमात में जमीन का आसमान फर्क है। फिर तो बाज़ दफा बाज़ हमारे सादे लोग कह देते हैं, सियासतदान किस्म के या कम इल्म किस्म के उलमा, कि नहीं हम में और दूसरों में कोई फर्क नहीं है। हाँ, ऐसे इंसान तो वाकई कोई फर्क नहीं है, उनकी जान माल का भी एहतराम होना चाहिए, वो भी हमारे भाई हैं तमाम। हम खाली मुसलमानों को नहीं कहते, हम तो इससे ऊपर की बात करते हैं। तमाम अदियान और मजाहिब का एहतराम होना चाहिए और डायलॉग का सिलसिला बरकरार होना चाहिए। नेकी आप किसी के साथ भी करें, अच्छी बात है। अभी और बात है कि उसमें कैटेगरीज होती हैं कि अपने सगे बहन भाइयों के साथ, माँ बाप के साथ, करीब रिश्तेदारों के साथ, इसी तरह मोमिन के साथ भी अहम। अगर आप किसी के साथ भी नेकी करें, किसी का भी साथ दें, किसी भी मजलूम का दिफा करें, कि सवाब का सबब है और हर जालिम की मजम्मत करनी चाहिए, हर मजलूम का साथ देना चाहिए, रिगार्डलेस कि मजलूम हिंदू हो या ईसाई हो या सिख हो, हत्ता एथियस्ट हो। खुद हमारी जो रविश है वो एथियस्ट भी होता है तो अच्छी तरह मिलते हैं। क्यों? कि बाज लोग कम इल्म हैं और बाज को एथियस्ट खुद मुसलमानों ने बनाया। ये आपके ख्याल में तालिबान आ रहे हैं, लोगों का मुसलमान छोड़ेंगे? जालिम मुसलमानों की हुकूमत से बेहतर काफिर शरीफ और आदिल की हुकूमत है। अगर अफगानिस्तान में जुल्म करने वाले नॉन मुस्लिम होंगे तो सिर्फ जान जाएगी, ईमान नहीं जाएगा। लेकिन जब अफगानिस्तान में या इराक में आईएसआईएस या अफगानिस्तान में तालिबान या बहौल पाकिस्तान के पास सहाफियों के पाकिस्तान के गुट तालिबान जब सवात में कत्लेआम करते हैं या नाइजीरिया में बोको हराम कत्लेआम करते हैं तो लोगों की जान भी जाती है और दीन भी जाता है। तो बड़े आराम से कह दिया जाता है और हम तो कह रहे हैं कि हमें सबका एहतराम करना चाहिए। लेकिन अगर हमें इमामत को डिस्कस करना है तो बताना पड़ेगा कि इमामत को मानने की वजह से हमारे
दीन का कैसे दिफा हुआ, तौहीद का कैसे दिफा हुआ, और इमामत को ना मानने वालों के यहां हत्ता अल्लाह की तौहीन कैसे हुई। अब फिर वही बात आ जाती है कि जी बास तो कहते हैं कोई फर्क नहीं है, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात पता नहीं है। वो मौरफी अल्लाह की जो सहाय सिद्धा या कुतुब अहले सुन्नत में है उसमें, और वो अल्लाह की मार्फत के जो अहले बैत से है जमीन का आसमान था। अभी और बात है कि अहले बैत का कौल और अहले बैत की तालीमात इतनी ज्यादा एक्सेप्टेबल थी और अकली थी और अच्छी लगने वाली थी कि आज हमारे बरादरान अहले सुन्नत भी जिस अल्लाह सुभाना व तआला को मानते हैं वो अल्लाह नहीं है जो सहाय सित्ता का या बुखारी का है। क्योंकि बुखारी में अल्लाह का वो तसव्वुर है कि जो जहन्नम में अपना पांव डाले, और एक तसव्वुर खुद हमारे बरादरान अहले सुन्नत में वो क्या है, वो ये है कि अल्लाह का चेहरा एक नौजवान की मानिंद है कि जिसकी दाढ़ी मूछे नहीं है, कि जिसको अरबी में कहा जाता है अमरद, घुंघरियाले बाल हैं और सोने की नायलैन पहन के बहिश्त में चहलकदमी कर रहा है महाजन। लेकिन अगर खुदावंद तबारक व तआला को पहचानना है तो बेहतरीन इंट्रोडक्शन के जिसका हम लोग वाकन हक अदा नहीं करते, मैं हमेशा तवज्जो दिलाता हूं कि उससे बेहतर कोई इंट्रोडक्शन नहीं है, उससे बेहतर कोई दुआ नहीं है। वो आप जानते हैं क्या है जो हमारे पास है दुनिया में किसी के पास भी नहीं है। तो याद रखें सबसे पहले कि जो दुआएं हमें अहले बैत रहमतुल्लाह से मिली हैं वो किसी मजाहिब इस्लामी में नहीं है। यही वजह है कि सहीफे सज्जादिया को कुछ साल पहले खलीफे अव्वल के नाम से छापा था, क्योंकि उनकी नहीं थी दुआएं, वो थी तो छाप देते। तो तमाम दुआओं के मामले में तमाम अदियान में इस्लाम और इस्लाम में मजहब हक अहले बैत, और अगर मार्फत खुदावंद तबारक व तआला के इंट्रोडक्शन खुदावंद तबारक व तआला के बारे में अगर कोई दुआ पेश की जाए तो वो है बेहतरीन दुआ दुआए जौशन कबीर के, जिसमें 100 चैप्टर या 100 फसलें हैं और हर फसल या चैप्टर में अल्लाह के 10 नाम हैं। तो ये हजार अस्मा व सिफात अल्लाह के या दरअसल हकीकत एक इंट्रोडक्शन है कि हम अल्लाह सुभानहू व तआला को क्या मानते हैं। ये खुद एक वाकई डिस्कशन है तो जो अब तक इतने खुल के नहीं हुआ और हम करीब इसे करने वाले हैं कि वो मार्फत खुदा जो अहले बैत से हुई और वो मार्फत खुदा ये तो दुश्मनान अहले बैत से, जमीन तो आसमान फर्क है। वो मार्फत खुदा जो वो मार्फत रसूल अल्लाह जो अहले बैत से हुई और वो मार्फत रसूल अल्लाह के जो है सहाय सित्ता के जरिए से मिली और जिसकी वजह से इंडिया में माज़ल्लाह किताब लिखी गई जिसका नाम था रंगीला रसूल। बिल्कुल बड़े आराम से कह दिया जाता है सलमान रुश्दी ने किताब लिखी, लेकिन सलमान रुश्दी ने किताब लिखी गलत लिखी बिलाशक, लेकिन आप जानते हैं सलमान रुश्दी किताब का बेस क्या था, जिसने नाम रखा सेकेंडरी वर्सेस, इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह है एक रिवायत के जो कुतुब अहले सुन्नत में है, रिवायत है या हदीस है गरानीक, अब इतना बताते चले कि वो वाकया क्या है और कोई एक रिवायत नहीं है कि जान छुड़ाई जाए। इस रिवायत की करीब इंशाल्लाह इसको रिकॉर्ड भी करने वाले हैं कि तफसीर तबरी में और दीगर में 30-30 तरीक बयान हैं, एक नहीं। देखिए जुमाई मौजू वो क्या मौजू कि जब सूरह नजम नाजिल हुई और जब इस आयत पर पहुंचे माजल्ला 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 अफरायतुम अल्लाह व अल-उज्जा व अल-मनात फारिसत अल-उखरा, ये तो थी आयत। अब माजल्ला माजल्ला लाखों दफा माजल्ला बकौल दुश्मनान अहले बैत के, शैतान ने उस वक्त माजल्ला मुदाखलत की और उनकी जबान से माजल्ला ये जुमले कहलवाए तिलकल गरानीकुल उला वइन्ना शफाअतहुन्ना लतुर्तजा, ये जो हैं पतली गर्दन वाली खूबसूरत आसमानी परिंदों जैसी मूर्तियां और ये बुत
इनकी शफाअत के हम मुंतजर हैं। और उसके बाद कुरैश के तमाम मुसलमान और कुफार सब सजदे में चले गए, हत्ता कुफार। अब बुखारी में यह वाकया नकल हुआ है कि काट छाट करके ये वाकया नकल हुआ है, लेकिन लफ्ज से बरानी बनेगी, लिहाजा किसी आप डिस्कशन करेंगे कि हदीस से बरानी बुखारी में कहता नहीं। आप सर्च करेंगे बैठ के जदीद तरीके से, आपको नहीं मिलेगा। लेकिन वहां पर वाकया कैसे नकल हुआ है कि जब सूरह नजम की आयात नाजिल हुई तो जब पहुंचे माज़ल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफरायतुम लात वल उज़्ज़ा वल मनात थालिसत अल उख़्रा, तो उसके बाद वाले जुमले सुनने के बाद कुफार और मुस्लिमीन सब सजदे में चले गए। वाकया तो बयान कर दिया, लेकिन वो क्या जुमला था, वो ये था बाद में बकौल माज़ल्लाह माज़ल्लाह कि शैतान बाद माज़ल्लाह माज़ल्लाह शैतान ने यह सब कुछ इंटरफेयर कर दिया। और फिर जनाब जिब्राइल आया, उन्होंने कहा कि मैंने क्या तुम पे नाज़िल किया, तो उन्होंने फरमाया माज़ल्ला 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 अफरायतुम लात वल उज़्ज़ा वल मनात थालिसत अल उख़्रा व तिल्कल ग़नामी वल उला। तो फिर जनाब जिब्राइल ने माज़ल्ला कहा कि नहीं, मैंने तो ये पहले नाजिल किया था, ये वाला मैंने नहीं किया, ये तो शैतान ने दाखिल कर दिया। अगर ये मौजू हमारे यहां होता तो कितने लाख कत्ल हो चुके होते अब तक। अब याद रखें कि अगर आप ये समझते हैं कि मैं आपके रिश्तेदारों का खातिर हूं और मैं कहता रहूं कि हम सब भाई हैं, हम सब भाई हैं, इख्तलाफ नहीं करना चाहिए, तो मसला हल नहीं होगा। हमारे यहां ऐसे ही इत्तेहाद हो रहा है। हमारे दरमियान आपके दरमियान मोहब्बत कब होगी, मैं कहूंगा भाई आपको गलतफहमी है, मैं आपके बाप दादा चचा ताया मामू और कजन का खातिर नहीं हूं, फिर मोहब्बत होगी। याद रखें तो जनाब हजरत शेख मुफीद से लेके आज तक बल्कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम सलाम के दौर अब तक जो सिलसिला चलता आया है वो क्या चलता आया है कि हकायक बयान करो। अब खास पॉलिसी के तहत कहा जा रहा है कि हकायक बयान ना करो, इससे इख्तलाफ होता है। नहीं, हकायक बयान करने से इख्तलाफ नहीं होता, हकायक बयान ना करने की वजह से इख्तलाफ होता है, क्योंकि आप जवाब देने के काबिल ही नहीं है। लोग समझ रहे हैं इनका दीन हक होता तो जवाब देते। तो ये है हदीस गरानी, इसकी वजह से दर हकीकत पूरा कुरान मशकूक हो गया। कैसे, कि अगर इन आयतों में माज़ल्लाह शैतान ने मुदाखलत कर दी तो बाकी का क्या हाल होगा। तो ये जो उसने किताब लिखी है सर्टिफिक वर्सेस, वो इसकी वजह से लिखी है आयात शैतान। अब ये बता दो तो आग लग जाएगी, और ये बताना चाहिए। अब आप तसव्वुर करें कि वो इंट्रोडक्शन जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कराया गया है सियासत्ता में तमाशा खेल दिखाने वाले दौड़ने वाले भागने वाले और उल्टी सीधी हट जो शख्सियत माशाल्लाह अशरफुल अंबिया की बताई गई है, आज कोई भी मुसलमान चाहे वो शिया हो चाहे सुन्नी हो ऐसा रसूल मानने को तैयार नहीं। कैसा रसूल मानते हैं लोग, कैसा रसूल चाहते हैं, वो जो अहले बैत ने बताया। ये जो हम कहते हैं कि अहले बैत ने दीन को बचा लिया, उसके माना ये हैं, उसके माना ये नहीं है कि अहले बैत ने हुकूमत बनाई या नहीं बनाई। हुकूमत बहुत सारे लोगों ने बनाई लेकिन दीन को बर्बाद किया। नबी और इमाम के लिए हुकूमत बनाना अच्छा है, लेकिन नबी और इमाम के लिए हुकूमत बनाना लाजम नहीं है। असल काम यह है कि दीन की हिफाजत की जाए। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब आपके सामने एक चीज बयान करें, इमामत के जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वो बिल्कुल एक अलग चीज है, वो अल्लाह सुभानहू व तआला की जानिब से खास मकाम और मनसब है। और वो इमामत जो हमारे बरादरान अहले सुन्नत कह रहे हैं, अलबत्त उनके यहां कुछ लोग ऐसे हैं कि अल्लाह उन्हें जजा दे, तो पूरी हक बात तो नहीं करते लेकिन आधी आधी कर जाती है।
लेकिन आप यहाँ के दुआ क्यों दे रहे हैं? दुआ क्यों दे रहे हैं कि खुल के बात करें, लेकिन एक एतबार से वो ज्यादा अजाब में मुब्तला होंगे। क्यों? कि जो जान गया है छुपाएगा तो वो ज्यादा अल्लाह के यहाँ सजा पाएगा, जो बिल्कुल जाहिल है बागी है उसकी इतनी सजा नहीं होगी। मिसाल के तौर पर डॉक्टर ताहिरुल खादरी, मैं हमेशा तौर पर दिलाता हूँ कि दो किताबें, एक है सैफ उजली अलमन के बिलाए देने गदीर की रिवायात के, जिनमें इमामत का डिस्कशन है वो उन्होंने जमा किए, लेकिन बाद में इधर कभी इस कश्ती पे कभी उस कश्ती। एक उनकी किताब है कौलुल मुअतबर फी इमामिल मुंतज़र, इमाम ज़मान के बारे में, उसमें 12 आइम्मा की रवायात को भी डिस्कशन किया है। उसमें वो कहते हैं कि खिलाफत रसूलुल्लाह एक तो है जिसके जरिए से अल्लाह और विलायत मिलेगी, वो 12 खुलफा हैं मौला अमीरुल मोमिनीन से लेकर इमाम हसन अस्करी और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को खुद उन्होंने जिक्र किया है। और दूसरी खिलाफत के बारे में वो कहते हैं वो खिलाफत सियासी है कि जिसमें पहले दूसरे तीसरे चौथे खलीफा और मौला इमाम हसन ने पांच छोड़ा है। तो उन्होंने खिलाफत को ऐसे डिवाइड कर दिया, खिलाफत इलाही और खिलाफत सियासी, यानी 12 आइम्मा का जिक्र किया है। ये कहा है कि अल्लाह आगे चाहिए और विलायत चाहिए तो 12 से मिलेंगे। ये लोग कौन है बाकी? ये जो खिलाफत है ये सियासी है, सियासी है। और जब मैं जिक्र करता हूं तो कहता हूं कि जब ये सियासी है तो इसके माना ये है कि इस सियासत का टाइम गुजर चुका है, अल्लाह तक पहुंचने का सिलसिला बाकी है, खिलाफत इलाहिया और विलायत बाकी है, लेकिन अब आप उन खुलफा को फॉलो करें ना करें कोई नतीजा, टाइम गुजर गया। ऐसे लोगों का ज्यादा इम्तिहान होगा अल्लाह की बारगाह में, जब आपको पता चल गया तो खुल के बयान करें। अब अल्लाह का शुक्र है कुछ लोग बयान कर रहे हैं, तो खुदा उन लोगों को और तौफीक अता फरमाए कि आप लोग उनको फॉलो करें। देखें इस वक्त बाज लोग जैसे कि इस वक्त इंडिया में सलमान नकवी, अल्लाह उनको और हक बयान करने की तौफीक फरमाए, पूरे इंडिया के देवबंद और बरेली और नदवा से टक्कर लेकर वो खुलकर फजाइल अहले बैत बयान कर, खुलकर फजाइल। जितना ये बयान करेंगे अपनी आखिरत को सुधारेंगे, क्योंकि बाद रसूल अल्लाह आले रसूल अल्लाह को कत्ल किया, ये जान लें। अब हमारे इमामत का ये तसव्वुर है, दूसरी जगह जो इमामत और खिलाफत का तसव्वुर है वो असल में हाकिम और बादशाह को बना दिया। मिसाल के तौर पर हमारे बरादरान अहले सुन्नत में खलीफा और इमाम बनाने का जो तरीका है, एक तो कहते हैं वसीकत। अब ये जो वसीकत है यहां पर बड़ी अजीब बात है, उसे मिसाल देते हैं जैसा कि खलीफा एप्पल ने वसीयत की और खलीफा दो खलीफा बन गए। पहला तरीका कहते हैं इंतखाब, कि जिसमें शोर मचाया जाता है कि जी ये जमहूरियत थी, कोई जमहूरियत नहीं थी। एक तो अफराद ने शोर मचाया था और फिर उसके बाद जो है वो सिलसिले को जबरदस्ती किया। अगर कोई कुर्सी हो तो इनको कुर्सी ये है, देखें देखिए कुर्सियां छुपी हुई है। नारे हैदरी, नारे सलावत।
के दर्द में अफगानिस्तान में उन सब की हिफाजत फरमाए, सब की हिफाजत और सैनिकियाबी के लिए मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो एक तरीका तो बयान किया जाता है इंतखाब, दूसरा तरीका इस्तेमाल कहा जाता है वसीयत। वसीयत की क्या मिसाल दी जाती है, जैसे खलीफा पहले लोगों के लिए वसीयत। तीसरा तरीका बयान किया जाता है शूरा। चौथा तरीका आप जानते ही क्या है, सिर्फ हम उसको डिस्कस करेंगे, खुली दहशत करते हैं। तो चौथे तरीकों को कहा जाता है बिल कहर वल गलबा, कहर और गलबे के जरिए से, कत्लेआम के जरिए से, मारने के जरिए से, और बाद कहा जाता है बिसैफ, तलवार चलाने के। और ऐसे आदमी के लिए लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है अल इमाम अल मुतगल्लिब, वो इमाम के जो पावर के जरिए से, तलवार के जरिए से, कत्लेआम के जरिए से पावर में आया। अब इसका तलवार उठाना हराम है, देखिए ड्रामा और लतीफा यहां से देखिए, इसका तलवार उठाना हराम है, इसका मुखालफत करना इस वाले खलीफा की हराम है। जैसे कि बनू उमैया के खुलाफा की उनके हिसाब से उनकी मुखालफत हराम है, किसके ऊपर, बनू अब्बास के अफराद के ऊपर। लेकिन जब ये पावर में आ गए तो अब ये ऑटोमेटिकली खलीफा बन गए, इनकी दाद वाजिब हो गई। अब दोबारा वही कहानी चलेगी, क्योंकि बनू अब्बास के खुलाफा बादशाह बन गए हैं, क्योंकि इनके पास पावर हो गई है, ये औलुल अमर बन गए हैं, ज़िल्ले इलाही बन गए हैं, इमाम अल मुतअल्लिब हैं, इनकी दाद वाजिब हो गई है। अब अगर आप हम वहां होते तो कहा जाता है आपके ऊपर हराम है, इनके बारे में कुछ कहना। और उसके बाद यहां तक कहा कि अगर ये हराम भी करते हैं, अगर ये जुल्म भी करते हैं, तो भी इनको इनकी जगह से हटाया नहीं जा सकता। तो मिसाल के तौर पर एक मशहूर किताब इनकी अकायद नसफी, जो शरुल अकायद कहते हैं, अभी कुछ अर्से पहले जब एक जो बंदियों के मशहूर आलिम शेरानी साहब ने कहा कि हम भी इमामत को मानते हैं, तो फिर हमने इसको डिस्कस करके बताया कि जिस किताब का ये हवाला दे रहे हैं अब शरुल अकायद, वहां कौन सी इमामत लिखी है, हमें धोखा नहीं खाना चाहिए, वहां पर ये वाली इमामत लिखी है जो तलवार के जरिए से पावर में। और वहां पर वाज़े लिखा है, क्या लिखा है, ला यनअज़रुल इमामु बिल फिस्क वल जौर, इमाम माज़ूल नहीं किया जाएगा अगरचे वो फासिक हो फिस्क की वजह से या जुल्म की वजह से। और फिस्क में मुख्तलिफ शारहीन ने वाज़े लिख दिया ये वाला गुनाह या ये वाला गुनाह, यानी ये गुनाह करे ये गुनाह करे, बदतरीन गुनाह जिनसी गुनाह है, तो भी ये हटेगा नहीं। कब तक नहीं हटेगा, तो बड़े मजे की बात करती है, ये खुद करता है तो करने दे, अगर ये आपको कहे गुनाह करने का, आपको हुक्म दे गुनाह करने का, तो फिर आप मुखालफत करें। उस बादशाह को क्या पड़ी है, जब सारे मौलवी मुल्ला उसको ज़िल्ले इलाही और औलुल अमर और क्या कहना चाहिए अपना अमीरुल मोमिनीन कह रहे हैं, उसके हाथ में शराब देख कर भी, तब समझे कि क्या सिलसिला है कि ये अमीरुल मोमिनीन, ये बादशाह अगर शराब पी रहा है तो चलेगा ऑनलाइन के लिए, अगर ये आपसे कहेंगे पियो तब आप बस कहेंगे ये गलत काम। लेकिन फिर क्या कहते हैं, आया फिर उसके खिलाफ तलवार उठाई जाए, नहीं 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 नहीं, तलवार नहीं उठाई जाए, बस आप इतना कहते हैं मैं आपकी बात नहीं मानता, ये अल्लाह के हुक्म के खिलाफ। ये जो सऊदी अरब में हुकूमत बनी इसी बेस पे बनी, हमारे लोग धोखा खाते हैं बस, ये जो आईएसआईएस की हुकूमत थी ये इसी शरीयत के मुताबिक थी, ये जो तालिबान इस वक्त कत्लेआम कर रहे हैं किसका कत्लेआम कर रहे हैं, किसका, अहले सुन्नत का। अब ये इनको डरा रहे हैं, फिर ये अगर पावर में आ गए तो इन्हीं कुतुब फिकी अहले सुन्नत के मुताबिक ये क्या बन जाएंगे, इमामुल मुतगल्लिब, वो इमाम के जो कहर और गलबा और तलवार के जरिए से पावर में आ गया है, जैसे ही टोटल कंट्रोल हो जाएगा जिस शहर का भी, तो इस फिक्र
اہل سنت کے مطابق آٹومیٹکلی ولی امر اور قول الامر اور ذل الہی اور امیر المومنین بنتا چلا. اب اگر کوئی آ کے ہمیں بے وقوف بنائے ہماری محفل میں کہے کہ جی ہم بھی امامت کو مانتے ہیں تو وہ والی امامت ہے. ہم بات کر رہے ہیں امامت الہی کی. یہ بالکل ایسا ہے کہ ہم بات کریں انبیاء کی کہ جو اللہ نے بنائے ہوں اور فرض کریں کہ اس کے بجائے ان کا یہ نظریہ ہوتا کہ پاور میں نبی بن سکتا ہے. فرض کریں تو کیا کہا جا سکتا تھا کہ حضرت داؤد اور یہ طالبان برابر ہیں یا حضرت عیسیٰ اور آئی ایس آئی ایس برابر ہیں؟ بالکل ایسے ہی جو تصور ہمارے یہاں امامت اہل بیت رحمۃ اللہ علیہ وسلم کا ہے اس کے مقابلے میں ان جابروں ان فاسقوں اور تلوار کے ذریعے سے پاور میں آنے والے افراد کو جب خلیفہ اور امام کہہ دیا جاتا ہے ان کی خلافت اور امامت اور ان کی خلافت اور امامت ایک نہیں ہے. اب یہاں سے پھر ہم اسی جگہ پہ لے کے آئے. اب اگر ان اللہ کی جانب سے جن کو خلیفہ بنایا گیا ہے ان کو اگر دنیا کے سامنے پیش کرنا ہو ان کا ذکر اگر دنیا کے سامنے کرنا ہو تو وہ ذکر کیا ہوگا؟ اچھا ہوگا کہ برا ہوگا؟ کہا جائے گا بہت اچھا ہوگا. قرآن کب ملے گا؟ جب لوگ ان کو پہچانیں گے. حدیث کب ملے گی؟ جب لوگ ان کو پہچانیں گے. دین کب ملے گا؟ جب لوگ ان کو پہچانیں گے. اللہ کی صحیح معرفت کب ملے گی؟ جب لوگ ان کو پہچانیں گے. رسول اللہ کی صحیح معرفت کب ملے گی؟ جب لوگ ان کو پہچانیں گے. حرام واقعی جب ملے گا؟ جب وہ ان کو پہچانیں گے. حلال واقعی جب ملے گا؟ جب وہ ان کو پہچانیں گے. یہی وجہ ہے کہ ذکر علی ابن ابی طالب عبادت. یہی وجہ ہے کہ کسی قسم کا بھی ذکر اہل بیت رحمۃ اللہ علیہ کا ہو وہ عبادت ہو. چاہے وہ قصیدے کی صورت میں ہو, چاہے وہ منقبت کی صورت میں ہو, چاہے وہ سوز کی صورت میں ہو, چاہے وہ سلام کی صورت میں ہو, چاہے وہ اشعار کی صورت میں ہو, چاہے وہ اشعار تحت اللفظ کی صورت میں ہو, چاہے وہ نثر کی صورت میں ہو, چاہے وہ جشن کی صورت میں ہو, چاہے وہ سوگ کی صورت میں ہو, اور چاہے وہ مختلف اور طریقوں سے ہو کہ جو سمبلز وغیرہ ہیں, مثال کے طور پہ کالا علم ہو یا سیاہ یہ کپڑے ہوں یا علم ہو یا تابوت ہو یا زلزلہ ہو, ان کی اہمیت کو اگر سمجھنا ہو تو سمجھیں کس چیز کے ذریعے سے کہ یہ نواصب یہ دشمن اہل بیت علماء ہر گناہ کے معاملے میں اتنے سخت نہیں ہیں جتنا اہل بیت کے ذکر کے معاملے میں. سمجھنا چاہیے, یہ چیز سمجھنی چاہیے. کتنے علماء نے یہ فتویٰ دیا کہ رقص یا موسیقی یا فسق اور فجور اور گانے سے اور بجانے سے اور فلم دیکھنے سے نکاح ٹوٹتا ہے؟ دیا علماء سے مراد علماء غیر شیعہ. لیکن کتنے آپ کو ملیں گے, پہلے زیادہ شور کرتے تھے, اب یہ شور بند ہو گیا ہے. کیوں؟ اب وہ شور یوں بند ہو گیا ہے کہ اب عزاداری اتنی زیادہ ہو رہی ہے کہ پہلے یہ بڑا شور کرتے تھے. کیوں؟ کہ میڈیا تو تھا نہیں, اب یہ اتنا شور نہیں ملتا کہ علم دیکھو گے, تابوت دیکھو گے, زلجنہ دیکھو گے تو نکاح ٹوٹ جائے گا, اب نہیں ملتا. کیوں؟ کیونکہ میڈیا اتنا زیادہ ہو گیا ہے, کمیونیکیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے, ٹریولنگ اتنی آسان ہو گئی ہے کہ ان کی تو ساری فارم کے نکاح ٹوٹ جائیں گے. پہلے یہ مسئلہ تھا کہ فلانے گاؤں میں یہ رافضی اور شیعہ جو ہے نا حسین حسین کر رہے ہیں تو ان کو روکتے تھے کہ وہاں مت جانا, یہ 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر یہ دریا کراس کر کے وہاں مت جانا, نکاح ٹوٹ جائے. اب آپ تصور کریں کہ اس زمانے میں بھی انڈیا ہو یا عرب علاقے ہوں, رقص اور موسیقی اور فسق اور فجور, گانا اور بجانا, بلکہ اس زمانے میں گانا بجانا آج سے زیادہ خطرناک تھا. اندازہ آج والے تو ٹی وی یا ریڈیو پہ جا کے سنتے ہیں. جس زمانے کے یہ حکم ہے ان کے, اس زمانے میں تو جا کر لائیو سنتے تھے لوگ, گھر چھوڑتے تھے, گھر سے دور جاتے تھے, پیسہ لٹاتے تھے, جائیدادیں لٹاتے تھے, پھر گانے والیوں کے گانے سنتے تھے. اس زمانے میں کسی نے نہیں کہا کہ نکاح ٹوٹ جائے گا, لیکن نکاح ٹوٹتا ہے تو کس سے ٹوٹتا ہے؟ حسین حسین سے.
यहां से पता चले क्यों इतने परेशान है हुसैन हुसैन। वजह यह है कि ये हुसैन हुसैन हो या ये अली अली हो, जितना हम अली अली करेंगे लोगों की तवज्जो होगी, इसका फायदा क्या होगा, लोगों को फजाइल पता चलेगा। अब इस साल अल्लाह का शुक्र है बहुत सारे लोगों को हदीस का पता चला, मुबाहले का पता चला, ये भी पता चला कि सिद्दीक अकबर फारूक आजम उन हजरात के अलकाब नहीं है। अलबत्ता ये अलकाब किसने दिए इनको, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, खुसूसन फारूक जो लकब दिया है वो अहले किताब ने दिया था, कब के जब यरूशलम गए थे, या यहूदियों ने या ईसाइयों ने उनको दिया था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अमीरुल मोमिनीन को ये लकब दिया तो इसको छुपा दिया, अहले किताब ने उनको वो लकब दिया, अल्लाह के रसूल ने नहीं दिया, अहले किताब ने उनको लकब दिया तो उसको प्रमोट कर दिया। तो इमामत में खिलाफत में बिल्कुल वैसे ही हमें डिस्कशन करना होगा कि वो नबूवत के जो दुश्मनान अहले बैत बयान कर रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करके, तो हमें मुकाबले में सही नबूवत बयान करनी होगी कि जो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने बयान की। इमामत भी सही बयान करनी होगी, खिलाफत भी सही बयान करनी होगी, और ये याद रखें कि जब आप सही बात करेंगे थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होता है, हाँ जबान गंदी ना हो लेकिन हकायक बयान किए जाएं। अब इस बारे में कल अगर याद रहा तवज्जो दिलाएंगे हम कि खुद मोमिनीन की जिम्मेदारी क्या है दुश्मनान अहले बैत के मुकाबले, क्या करें दुश्मनान अहले बैत, खुद मौला अमीरुल मोमिनीन क्या फरमाते हैं कि दुश्मनान अहले बैत के बारे में हम आप क्या करें। आज का दिन मंसूब है हजरत मुस्लिम इब्ने अकील से। पहले कुछ गुफ्तगू करते हैं जनाब हजरत मुस्लिम इब्ने अकील के बारे में और फिर कुछ मसाइब के बारे में आए, मसाइब के बारे में डिस्कशन और फिर मसाइब बयान करें। हजरत मुस्लिम इब्ने अकील हजरत अकील के फर्जंद हैं। हजरत अकील कौन है, मौला अमीरुल मोमिनीन के भाई हैं। मौला अमीरुल मोमिनीन के चार भाई थे, यानी कुल मौला अमीरुल मोमिनीन को मिला के चार थे, पालिब, अकील, जाफर और मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम। जनाब तालिब का जवानी में इंतकाल हो गया, बच्चे नहीं थे। जनाब जाफर के बच्चे थे ऑन मोहम्मद और जाफर, ऑन मोहम्मद और अब्दुल्ला। जनाब अकील के कई फर्ज थे और शहदाए करबला में याद रखें कि एक तकसीम बंदी की जाती है, जैसे हम तो बनी हाशिम कहते थे, वो तक बनी हाशिम वगैरह बनी हाशिम, लेकिन बनी हाशिम में फिर एक तकसीम बंदी की जाती है तालिबी और गैर तालिबी। तालिबी से क्या मुराद है, हजरत अबू तालिब की नस्ल से। तो बनो हाशिम कहें या तालिबी कहें, तो जो सबसे बड़ी तादाद नजर आती है उस पर अगर कैलकुलेशन करें तो बाज जहस से नजर आता है कि सबसे ज्यादा जो शहदा है वो जनाब अकील की नस्ल से। लिहाजा इल्मुल अंसाब में बात की जाती है, कहते हैं शहदाए करबला में अकेली ज्यादा है, अकेली यानी हजरत अकील को ज्यादा। तो मुस्लिम इब्ने अकील हजरत मुस्लिम इब्ने अकील यानी हजरत अकील को ज्यादा, और ये मौला अमीरुल मोमिनीन के दामाद भी थे, रुकैया बिन्त अली के शौहर। शहदाए करबला के बारे में बहुत सारे डिस्कशंस हैं कि जिनमें एक मौजू जहन में रहे कि तमाम शहदाए करबला जब कहा जाता है तो वो भी डिवाइड होते हैं,
जिनमें से एक डिस्कशन ये है कि शहदाए करबला रोजे आशूर में शहीद हुए और कुछ शहदाए करबला के जिनको हम शहदाए करबला ही में मानते हैं तहरीक करबला में, लेकिन वो रोजे आशूर में शहीद नहीं हुए, ऐसा है पॉसिबल? हाँ हजरत यकीन, और हजरत यकीन हजरत मुस्लिम इब्न यकीन और जन साथी माने जाते हैं सब ये शहदाए तहरीक करबला या शहदाए करबला या अंसार इमाम हुसैन के शहीद हुए, लेकिन ये आशूर के दिन नहीं। जनाब हजरत मुस्लिम इब्न अकील को इमाम हुसैन ने अपना एक तरह से नुमाइंदा बना के भेजा। जब जिक्र होता है हजरत मुस्लिम इब्न अकील का तो हम तीन और हस्तियों का भी जिक्र करते हैं, क्योंकि वो हमारी जिम्मेदारी है कि उनका भी जिक्र करें। उनमें से एक थे जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी रजीन, के जो इमाम हुसैन के सफीर थे और इमाम हुसैन का लेटर लेके गए थे कहां पर? बसरा। और वो दर हकीकत पहले शहीद है। क्यों? क्योंकि पहले ये गए बसरा और बसरे में इन्होंने इमाम का पैगाम पहुंचाया और फिर ये बात लीक आउट हो गई और बसरे का गवर्नर था उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद लानतुल्लाह, उसने इनको मारा। तरीका वही था कि बुलंदी से फेंका, सर तन से जुदा किया, लाशा गलियों में फैलाया फिराया और सर को टांग दिया। इस दौरान यजीद मलून लानतुल्लाह अलैह ने इस उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद से कहा, क्योंकि इसकी पॉलिसी थी खून बहाने वाली, बिल्कुल जैसी सद्दाम की थी कि खून बहा के डरा हुआ, तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद की भी पॉलिसी यही थी। यजीद ने कहा कि नुमान इब्ने बशीर से कंट्रोल नहीं हो पा रहा कूफा, तो तुम बसरा को भी देखो और कूफे को भी देखो। तो ये मार चुका था जनाब सुलेमान बिन अबी रजीन को और अब मारने के बाद ये चला है कूफे के लिए और अब कूफे में आके इसने कंट्रोल संभाला है और जनाब मुस्लिम को मारा है। तो इसके माना क्या हुए कि इस तहरीक करबला के शहदा में से जमाने के एतबार से जो पहले शहीद हुए वो जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी रजीन थे, जो इमाम हुसैन के नुमाइंदे बन के गए थे, खत लेके गए थे कहां पर? बसरा। और इत्तफाक से इनके बारे में खुद ईरान ने बड़ी अच्छी पूरी सीरीज बनाई है, उसको देखें। मोहन बाज दफा मम्मी कहते हैं मोहन में टीवी नहीं देखना चाहिए, आप तो फजूल चीज ना देखें, ऐसी चीजें देखनी चाहिए। तो ये तो थे बसरा की शहीद। फिर इमाम हुसैन के एक नुमाइंदे गए थे जनाब कैस बिन मुसहर सैदावी अल असदी, इनके बारे में भी फिल्म ईरान में बनी है और उसका नाम है सफीर इमाम हुसैन, उसको भी तर्जुमा वो इमाम ने भी इमाम ने उनको कैस बिन मुसहर सैदावी अल असदी। इनकी खसूसियत ये है कि ये कूफे के थे और इमाम के पास मक्का आए थे, इमाम ने इनको दोबारा कूफे भेजा, तो ये भी मारे गए। तीसरे एक इमाम ने भेजे थे जनाबे अब्दुल्लाह इब्ने यक्तर और ये एक एतबार से इमाम हुसैन से बहुत करीब थे। वजह यह है कि ये इब्ने यक्तर हजरत यक्तर के फर्जंद थे, इनकी वालदा और वाले दोनों इमाम दोनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई चाहने वाले और अपना शरफ समझ के उनकी खिदमत करने वालों में से थे और जनाब सैयदना मौला अमीरुल मोमिनीन की खिदमत करने वालों में से थे, हजरत यक्तर और उम्मे अब्दुल्लाह यानी ज़ौजा अख्तर। इन अब्दुल्लाह इब्ने यक्तर को मदीने में कहा जाता था इमाम हुसैन का भाई। वजह क्या थी कि जिस तरह से दूध पिलाकर भाई बनाया जाता है, ये तो शरई मसला है, एक तो सगा भाई होता है, एक रजी कहलाता है दूध के जरिए से और एक रजी कहलाता है, उसे कहते हैं रजीउल मुद्दत, यानी एक ही घर में अगर दो बच्चे
एक दो दिन के फासले से पैदा हो तो कहा जाता है कि ये दोनों भाई हैं, लेकिन किसकी वजह से? मुद्दत की वजह से, टाइम की वजह से, कि आगे पीछे पैदा हो। तो ये जो अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर से कि इमाम हुसैन के लिए कहलाते थे अज़ीमुल मुद्दत, इमाम हुसैन के भाई हैं लेकिन ना सगे भाई हैं और ना दूध की वजह से भाई हैं, चीज क्लियर कर रहे हैं, बल्कि अज़ीमुल मुद्दत है। एक इमाम ने इनको भेजा था, ये तीन अफराद गए थे ये के बाद दीगरे कहां पर? कूफा, और वो गए थे बसरा। क्योंकि आज जब हम जिक्र कर रहे हैं सफीर इमाम हुसैन का तो उम्मत एक का जिक्र किया जाता है, और मैं हमेशा एक को ज्यादा फोकस करता हूँ क्योंकि वो सबसे बुलंद मकाम थे और तमाम दुनिया में उनका जिक्र होता है, और तीन का जिक्र मैं जरूर करता हूँ ताकि अगर हम उनका जिक्र ना करें, हम उनको ना पहचाने तो भी कौन पहचाने। तो नाम उनके दोबारा दोहराऊं, मुमकिन है कोई कहने के नामों का क्या फायदा होगा, हमसे बाद लोगों ने कहा कि हमने नाम बताया भूल गए, हमने कहा ये तो याद रहा ना, कोई हमने जिक्र किया था कि तीन और थे, एक और थे बसरा में, तो ये याद रहा, यही काफी है। क्योंकि जब याद रहता है तो इंसान पूछ भी सकता है, पढ़ भी सकता है, सर्च भी कर सकता है। बस एक थे जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी रज़ीन, जो कूफे में थे, और जो बसरा में थे, और जो कूफा आए हजरत अकील के अलावा एक थे जनाब हजरत अब्दुल्लाह इब्न यक्तर, और एक थे जनाब हजरत कैस बिन मुसहर सैदाबील असदी, सबा पढ़े मोहम्मद वाले। अब मुख्तसर सा जिक्र हम करें, फिर मसाइल में जिक्र करेंगे कि हजरत मुसलिम के जो दो बच्चों का जिक्र आता है तो उनके बारे में आमतौर पर सवाल होता है कि ये कैसे, क्या ये बच्चों को लेके गए थे? तो जनाब शेख सदूक फरमाते हैं कि ये बच्चों को लेके नहीं गए थे, बल्कि असर आशूर जब हमला हुआ था कई बच्चे शहीद हुए थे तो कई बच्चे खो भी गए थे, और उनको फिर रात को ढूंढा गया था। वो इंशाल्लाह शाम गरीबा अगर जिंदगी रही तो उसको हम बयान करेंगे कि शाम गरीबा के मसाज में से मुसीबत के तौर पर क्या बयान किया जाता है कि हजरत ज़ैनब और हजरत कुलसुम ने कहा कि आओ बच्चों को ढूंढे और जमा करें, क्योंकि जब हमला हुआ तो बीबियां कहीं से कहीं भागी, बच्चे कहीं से कहीं भागे। कौन बीबियां? शियों की ना, रसूल के घर की हरम रसूल अल्लाह। तसव्वुर करें कि रसूल की बेटियों पे ताजियाने पड़ रहे हैं, खैमे जल रहे हैं, और रसूल की बेटियों को इधर से उधर भगाया जा रहा है, रसूल के घर के बच्चे खो गए। तो जनाब शेख सदूक के बौल ये दो बच्चे खो गए थे, यहां तक कि हरम इमाम हुसैन को गिरफ्तार करके कूफा ले जाया गया, दो बच्चे नहीं मिले और बाद में शहीद। वो दो बच्चे कौन? जनाब मोहम्मद और जनाब इब्राहिम, के जिन्हें कहा जाता है हजरत मुस्लिम के बच्चे या तिफलान हजरत मुस्लिम। वही जब हरम रसूल अल्लाह पे हमला हुआ तो एक बच्ची भी मर गई, शहीद हो गई। वो कौन बच्ची? तो बस हम मसाइल भी पढ़ते जाएंगे, कुछ तारीख भी बयान होती चली जाएगी। एक वक्त आया कि इमाम हुसैन ने अपने भाई, चचाजाद भाई जनाब हजरत मुस्लिम अपने अकील को नुमाइंदा बना के भेजा कि जो बहनोई भी हैं। एक वक्त आया कि इतने सख्त हालात कूफे के हो गए कि लोग अब मदद ना कर सके। अब ये जहन में रखें कि कूफा वो शहर था जिसके बारे में आम तौर पे जो कह दिया जाता है कि सारे वहां पर शिया थे, कि 100% गलत है। मौला अमीरुल मोमिनीन के दौर में भी सारे मौला अमीरुल मोमिनीन के शिया नहीं थे वहां, ये एक समझे कैंट एरिया था, ये शहर था कि जो बाद में बसाया गया था खलीफा तुफूम के दौर में, एक छावनी की सूरत में था। जब मदीने में जनाब आयशा ने और मुख्तलिफ लोगों ने जिंदगी मौला अमीरुल मोमिनीन की दूबर कर दी तो मजबूरन मौला अमीरुल मोमिनीन को वहां जाना पड़ा, लेकिन ये कूफा ऐसा था कि जब मौला अमीरुल मोमिनीन ने तरावी को रोकना चाहा है तो लोगों ने मौला अमीरुल मोमिनीन की बात नहीं मानी, वाह हमारा के नारे शुरू हो गए। लेकिन
लेकिन मौला अमीर मोमिनीन की शहादत के बाद ये कूफा मरकज बन गया था किसका? 20 साल माविया की फौज का मरकज था। माविया की फौज भी वहां पर थी और बाकायदा लोगों का वजीफा भी आता था, हत्ता घोड़ों के खर्चे आते थे। ये जो हमारे पास क्या कहा जाए, सादे कस्म के अनपढ़ कस्म के बाद अफराद जो अपने आप को मौकिफ भी कहते हैं, बड़े आराम से कह देते हैं कि शियों का शहर था। 20 साल माविया की हुकूमत रही है वहां पर, छुपे भी थे सब, और खुसूसन उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को भेजा ही इसीलिए गया था कि उसने डरा के सबको खत्म कर दिया। उन्हीं आम लोगों में से लोग उठे थे, लेकिन ये कौन लोग थे? कुछ असाब भी थे, आम लोग भी थे, लेकिन खालिस शिया भी अलील थे। और जो वो लोग उठे थे वो वही उठे थे कि जो माविया के जुल्म से और उसकी खयानत से तंग आ गए थे, और अब वो परेशान थे कि माविया ने अपने बेटे को मुसल्लत कर दिया और उन्हें कोई चारा नजर नहीं आ रहा था कि अब इस माविया की औलाद से कोई निमट सकेगा सिवाय हुसैन इब्न अली के। असल मसला ये था, हर आदमी खामोश था और दुनिया ये समझ चुकी थी उस वक्त कि अगर कोई इस वक्त उठ सकता है और मुखालफत कर सकता है और उसकी मुखालफत की कोई हैसियत है तो वो हुसैन इब्न अली। यही वजह है कि मुआविया, यही वजह है कि मुआविया ने अपनी जिंदगी में यजीद की बैत ले ली थी। अब जब लोग अपने आप को बेच चुके थे तो यजीद को एक शख्स की बैत की क्या ऐसी जरूरत थी? जब उसको इतने लोगों की बैत मिल चुकी है तो इमाम हुसैन से क्या उसका ताल्लुक? लेकिन यजीद भी जानता था कि एक हुसैन इब्न अली मेरी बैत कर रहे हैं तो मुझे सब कुछ मिल जाएगा, और अगर सब ने मेरी बैत कर ली और हुसैन इब्न अली ने मेरी बैत नहीं की तो मुझे कुछ नहीं मिलेगा। असल मौजूद है, और ये इमाम हुसैन की पावर उस जमाने के लोग जानते थे। मौलाना अमीरुल मोमिनीन की फौज में जो लोग थे, क्योंकि वो माविया के खिलाफ थे तो माविया की फौज को कहा जाता था शिया अली, और माविया ही की फौज थी जो पहले शिया उस्मान थी। और मौला अमीरुल मोमिनीन के जो लोग साथ थे और माविया के खिलाफ थे उनमें कुछ शिया थे, उस माना में कि वो मौला अमीरुल मोमिनीन को इमाम अव्वल मानते थे, कुछ थे, सब नहीं थे, कुछ थे सब नहीं थे। ये चीज जहन में, तो कूफे का ये आलम था, और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद की पॉलिसी ये थी कि इससे पहले उसका बाप हुकूमत कर चुका था, उसकी पॉलिसी भी सर काट के टांगना चौराहों पर और जिस्म को गलियों में खींचना, और वो शख्स था कौन? इब्न ज़ियाद, वो भी जाकर आदमी इब्न ज़ियाद से भी लोग डरते थे और जानते थे कि अब ये कंट्रोल से बाहर हो जाएगी। और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के बारे में भी जानते थे कि अब ये जो आके कत्लेआम करेगा तो कंट्रोल से बाहर हो जाएगी। और ये वो चीज थी कि हजरत मुस्लिम की तन्हाई का सबब। और फिर ये जहन में रहे, कूफा उस जमाने में दो तरह के कूफे थे। अगर आप जाएं बास पुराने शहरों में तो आपको नजर आएंगे दो तरह के शहर। एक वो शहर के जिसके इर्द गिर्द फसील है, क्या है? चार दीवारी और दरवाजे, फिर उसके साथ छोटे छोटे गांव होते थे बाहर, और कूफे शहर को बिल्कुल पैक कर दिया गया था, पूरा मुहासरा था, हजारों की फौज थी मुआविया की कूफे के इर्द गिर्द, और ये सारी पावर उसने हासिल की थी 20 साल में। मौला अमीरुल मोमिनीन की शहादत के बाद 40 से जो उसके हाथ में पावर आई थी तो पूरी 60 हिजरी तक पूरे कूफे का नक्शा बदल चुका था। ये हमारे आवाज बड़े नादान और सादे और बेवकूफ, और इससे ज्यादा उनको कुछ कहना चाहिए, वो नहीं समझते कि कूफे की क्या कैफियत थी। हत्ता इसके बारे में पूरा डिस्कशन है कि कितने घर थे, कितने अफराद थे, कितने लोग थे, और कहां कहां के थे, किन कौन कबीलों के थे। तो ये शियों का नहीं था,
बाद में ये कहा जा सकता है कर्बला के बाद तदरीजन शहादत इमाम हुसैन को देखकर, हजरत ज़ैनब की असीरी को देखकर, अब बाद में बनू उमैया के जुल्म को देखकर, बाद में बनू अब्बास के जुल्म को देखते हुए तदरीजन लोग अहले बैत अलैहिस्सलाम की जानिब बढ़ते चले गए यहां तक कि कूफा खुद एक मरकज बन गया। लेकिन सब कुछ ये तदरीजन, बस वो कूफा के जो बाद के जमाने का था और वो कूफा के जो मौला अमीरुल मोमिनीन के जमाने का था और वो कूफा जो माविया और यजीद के जमाने का था, उसमें जमीन का आसमान फर्क है, शहर एक है, पॉपुलेशन अलग है, सिस्टम अलग है और मजारिब का सिलसिला बिल्कुल अलग है। अब ऐसे कूफे में जनाब मुस्लिम इब्ने अकील पहुंचे और इसी दौरान मुसल्लत हो गया कौन, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद। और ये उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद जब मुसल्लत हुआ तो ये वो वक्त था कि लोग जुदा हुए, यहां तक के वक्त आया कि जनाब हजरत मुस्लिम इब्ने अकील तन्हा रह गए। और ये वो वक्त था कि वो नहीं चाहते थे कि उनके मेजबान मारे जाएं और उनके घर की आबरू पामाल हो। यहां तक के जनाब मुस्लिम एक वक्त आया कि मदीने में तन्हा हैं, हर जानिब मुहासरा है। एक मोमिना ने देखा जो अपने बच्चे को ढूंढ रही थी और कहा कि कूफे के हालात खराब हैं, आप अपने घर जाएं। तो उन्होंने कहा कि मैं गरीबुल वतन हूँ। खातून ने पूछा कहाँ से हैं, तो कहा हिजाज से हूँ। हिजाज में कहाँ से, कहा मदीने से हूँ। खातून का दिल धड़कने लगा, मदीने में कहाँ से, तो कहा कि मैं बनी हाशिम से। अब पूछा कि आप कौन हैं, तो कहा मैं मुस्लिम इब्ने अकील हूँ। खातून ने बुला लिया, लेकिन जब बेटा आया तो उसने मुखबरी की। एक वक्त आया कि खातून के घर का मुहासरा हुआ, जनाब मुस्लिम इब्ने अकील ने मुनासिब नहीं जाना। दिल ये कहता है कि कैसे मुनासिब समझते कि इस खातून ने तो मुझ पर एहसान किया कि मेरी वजह से इसका घर पर बात हो जाए, और शायद ये वजह हो कि वो जानते थे कि किस तरह से घर का दर जलने दूँ या घर की हुरमत को पामाल होने दूँ, क्योंकि हमारी फातिमा ज़हरा के साथ भी है। तो वो घर से बाहर निकले, मुकाबला शुरू किया, फौजों पे फौजें आती रही। यहाँ तक के बाद जगह बयान हुआ कि दीवार के पीछे से हमला हुआ या गढ़ा खोद दिया गया, जनाब मुस्लिम इब्ने अकील गिर गए। जनाब मुस्लिम इब्ने अकील का गिरना था कि हर जानिब से हमले हुए, जनाब मुस्लिम इब्ने अकील को जख्मी कर दिया गया। जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के हाथों को बांध के उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के दरबार में ले जाया गया। ये वही दरबार था कि जहां पर बाद में ज़ैनब और उम्मे कुलसूम को लाया गया। इसी दरबार में इमाम हुसैन के सर पर रखा गया। ये वही दरबार कि जहां पर अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर को भी कत्ल किया गया। ये वही दरबार कि जहां पर जनाब कैस इब्ने मुसहर सैदावी के सर को भी लाया गया। और इसी शख्स के दरबार में जनाब सुलेमान बिन अबी रज़ीन के सर को भी लाया गया। जनाब मुस्लिम इब्ने अकील बदे हुए, पानी मांगते हैं, पानी आता है, चंद कतरे खून के गिर जाते हैं, हजरत मुस्लिम पानी नहीं पीते। या जनाब मुस्लिम, आप कैसे पानी पी के जा सकते हैं, आपके आका और मौला और इमाम हुसैन भी भूखे प्यासे जाएंगे। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम इब्ने अकील ने कहा कि मैं कुछ वसीयतें करना चाहता हूँ, उनमें से एक ये कि हुसैन इब्ने अली को ख़बर दे दी जाए कूफे के हालात और वाकयात के बारे में, और एक ये कि मेरा कुछ अर्ज है कि जो मेरी ज़रा बेच के अदा कर दी जाए। अज़रुकुमुल्लाह। अब दारुल अमारा की बुलंदी पे ले जाया गया। बुलंदी ही से जनाब मुस्लिम ने सलाम किया, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। यहाँ मैं जनाब मुस्लिम इब्ने अकील से कहूँ कि या जनाब मुस्लिम इब्ने अकील, बड़े मसाइब आप पर पड़ने वाले हैं। अज़रकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के हाथों को बांधा गया और दारुल अमारा की बुलंदी पे ले जाया गया, और दारुल अमारा की बुलंदी से जनाब मुस्लिम इब्ने अकील को ढकेला गया, जिसमें अथर जमीन पे आया, लेकिन किस आलम में जमीन पे आया, हाथ बंधे हुए हैं। मकातिल में बयान हुआ कि अभी जनाब मुस्लिम का दम नहीं निकला था कि सर तन से जुदा कर दिया गया। मैं हाथ जोड़ कर जनाब मुस्लिम की बारगाह में अर्ज करूँ कि जनाब अब्बास जमीन पे आए, लेकिन उनके हाथ बंधे हुए नहीं थे, हाथ कटे हुए थे। आपके मौला इमाम हुसैन जमीन
زمین پہ آئے لیکن اس عالم میں زمین پہ آئے کہ پورے جسم میں تیر لگے ہوئے تھے لنجروں کو ملاللہ آپ کا سر بھی کٹا اس عالم میں کہ آپ کا دم نہیں نکلا تھا اور آپ کے حسین کا سر کٹا بھی اس عالم میں کہ سینے پہ شمر سوار تھا ایک ہاتھ میں خنجر تھا دوسرے میں ریش مبارک تھی جب یہ خنجر جلنے لگا تو زینب نے ندا دی یا جناب مسلم آپ کی بہن جناب زینب نے ندا دی لیکن آپ کتنے خوش قسمت ہیں کہ آپ کا سر کٹ رہا ہے لیکن آپ کو یہ خوف نہیں ہے کہ یہاں میرا سر نو کے نیزا پہ بلند ہوگا تو وہاں میری بہنوں کی چادروں کو چھینا جائے گا میری بیٹیوں کو تماشے لگائے جائیں گے خیموں کو جلایا جائے گا لیکن ایک وقت آیا کہ مسلم اپنے عقیر کا سر تن سے جدا ہو کے نو کے نیزا پہ بلند ہوا لیکن یا جناب مسلم جب امام حسین کا سر نو کے نیزا پہ بلند ہوا تو شمر نے ندا دی احرقو بیوت الظالمین ان ظالموں کے خیموں کو آگ لگا دو حسین کا سر نو کے نیزا پہ اور نیزوں سے حسین کی بہنوں کی چادریں چھن رہی تھی تماچے پڑ رہے تھے تازیانے پڑ رہے تھے مال و اسباب لٹ رہا تھا خیمے جل رہے تھے یا اللہ جس جس نے رسول اللہ جناب سیدہ اور آئمہ پہ ظلم کیا ان سب پہ لعنت فرمائے